Hi दोस्तों, welcome to Steno's Love channel. So there's a good news coming for those students जिन्होंने स्टेनोग्राफर का या पीए एंड एसपीए दैट इज़ पर्सनल असिस्टेंट एंड सीनियर पर्सनल असिस्टेंट फॉर्म्स फिल किए थे फॉर दिल्ली हाई कोर्ट। उनके लिए आज एक जो टियर 1 एग्ज़ाम था दैट इज़ द फर्स्ट एग्ज़ामिनेशन टेस्ट फॉर जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है कंडक्ट ऑफ सीनियर पर्सनल असिस्टेंट ओपन एग्जामिनेशन 2023 फॉर द हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली। ओके, सो इसकी डेट आ गई है एंड डेट इज़ 2 जुलाई ऑफ 2023 एंड जो सिटी ऑफ एग्ज़ामिनेशन है वो नोएडा होगा, गौतम बुद्ध नगर होगा, यूपी होगा। ओके, so English typing test, this is a qualifying stage for all the students who fill the form for senior personal assistant। okay, so यही खबर थी अभी तक और आई गेस इसके 15-20 दिन में भी आपका वो आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा एंड उसके भी 5-10 दिन में आपका आई गेस डेट आ जाएगी कि वो कब होगा। दैट इज़ द सेकेंड टेस्ट, दैट इज़ द स्टेनो टेस्ट जो एसपीए का है 110 का एंड पीए का है 100 WPM का। ठीक है, चलिए, फॉर फर्दर इंफॉर्मेशन लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। ओके, थैंक यू।